फ्रेंड्स, अगर आपके भी कानों में कोई प्रॉब्लम है, जैसे कान में आवाज़ आना या कान में वैक्स का जम जाना या ओल्ड एज में सुनने की भी प्रॉब्लम हो जाती है, हमारे कान के चारों साइड पे ब्लड सर्कुलेशन जब कम हो जाता है तो इस तरह की प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती हैं। तो ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने के लिए हम एक योग की एक एक्सरसाइज करेंगे। अपने दोनों हाथों में इस तरह से वी बना लें और इस तरह से अपने कान के दोनों साइड पे इस तरह से अपने हाथ रखें और इस तरह से मसाज करें। 1 2 3 4 5 6 इस तरह से आप 60 टाइम्स करें 1 मिनट। पहले आप 30 टाइम्स करें और फिर आप 60 टाइम इस तरह से करें। इस तरह करने से कान के चारों साइड पे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा और आपके कान की परेशानियां दूर होंगी।